आज मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जिसमें आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। मीम साउंड इफेक्ट भी आपको इसके अंदर मिल जाएंगे जो बहुत सारे यूट्यूबर यूज़ करते हैं। इस वेबसाइट का नाम है myinstant.com। इसके लिए आपको सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र में जाना है और सर्च बार में टाइप करना है myinstant.com। तो आपके पास ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे क्लिक करके आप किसी भी साउंड को सुन सकते हो और नीचे क्लिक करके आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हो और अपने वीडियोज़ में यूज़ कर सकते हो। ऐसी और रील्स के लिए आप एस टेक्निकल को फॉलो कर सकते हैं और इसके साथ ही इस रील को अपने उन दोस्तों के साथ शेयर करें जो ऐसे साउंड इफेक्ट अपनी वीडियो में लगाना चाहते हैं।